के मौसम में अक्सर लोगों को कफ कोल्ड, सर्दी जुकाम, सांस लेने में तकलीफ इत्यादि प्रकार की समस्याएं होने लगती हैं। इस समस्या से निजात पाने का बहुत सरल सा तरीका है। आप अणु आयल अथवा षडबिंदु आयल, जो कि दोनों आसानी से किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे मिल जाते हैं, इसको ले लें और नाक के दोनों हिस्सों में दो दो बूंद डालें। अगर यह तेल आपको नहीं मिलता है तो आप साधारण सा सरसों का तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। नमस्कार, आपका स्वागत है प्रकृति वेदा में। मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र। अगर आप इसी तरीके की जानकारी पाना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी करें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को भी दबा लें ताकि समय समय पे आपको नई अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।